आज हम लोग टेस्ट कर रहे हैं भरमी शिमला मिर्च। ये आप देख सकते हैं अच्छी तरह से फ्राइड है, स्किन ठीक है और अंदर का मटेरियल भी कुछ ठीक ही लग रहा है मेरे को अभी तक। तो अब हम इसको जाके आगे खा के देखते हैं कि ये कैसी लग रही है। रिकॉर्डिंग तो ऑन कर ले, इतनी देर से चला रहे। इसके साथ एक्चुअली में कुछ सॉस होनी चाहिए जो शायद शेफ़ ने प्रोवाइड नहीं करी, वो शेफ़ की गलती है। बट लेट अस जस्ट टेस्ट द शिमला मिर्च, विच इज स्टफ्ड शिमला मिर्च। So how's the taste? कैप्सिकम का रियल स्वाद है, आलू का स्वाद कुछ धनिए और मिर्च के साथ लजीज अच्छा लगा। मतलब फर्स्ट बाइट बहुत अच्छा लगा, अच्छा है। इसमें थोड़ा सा कुछ और चाट मसाले का भी स्वाद आया। हाँ, चाट मसाला मिला, खट्टा सा स्वाद है। तो मतलब यू कैन हैव इट लाइक अ स्नैक और यू कैन सर एक सिप के साथ लीजिए फिर बताइए। You should have this. और ये मेरे पास ये मेरी एक्स्ट्रा बूस्टर ड्रिंक है। दिस इज नॉट अ कोल्ड ड्रिंक एंड दिस इज नॉट विस्की और दारू और रम। दिस इज एक्स्ट्रा बूस्टर ड्रिंक व्हिच ऑलवेज कैरी विद मी। And we can share its ingredients also. Like a Red Bull. Because it stops it. इट इज लाइक रेड बुल, यस करेक्ट। ये हमारे छुरीबाज दोस्त ये हंस रहे हैं। तो अब हमारा दूसरा बाइट जाने वाला है आफ्टर एनर्जी बूस्ट। भरवा तो गायब ही हो गया उसमें से। खाली शिमला मिर्च बची। तो मैं बकचोदी करेंगे, किसी ने बोला वे ये तो अपना काम करो। तो ये गाल पट्टी का बढ़ता है। भाई एक्टर का भी हंसेगा नहीं, उनको बकचोदी करना इतनी कर रहेगा। इसको ऐसी चबा रही है। अब मैं आप लोगों के सामने दिखा रहा हूँ सर कि इसके अंदर से दीज आर पोटैटोस एंड जैसे मैंने बोला इसके अंदर 2-3 इंग्रेडिएंट्स मेरे को लग रहा है और होती है, जैसे कि खड़ा धनिया और जीरा। तो इट माइट टेस्ट मोर गुड बट दिस इज ऑल्सो वेरी गुड। सो हाउस द टेस्ट? अबे कैप्सिकम मुंह में गई है, ये आलू डालो। तो कुल मिला के अच्छा बना है नहीं बना है? पीले हिंदी होते भी फेंका जाता मुंह से बाहर। कुल मिला के इट्स ऑसम। ले लेंगे भयंकर। ये अपने आलू देख लो भाई, आलू को मैश कर दिया, उबाले हुए आलू को। ये गैस जला दी है हमने अपनी बढ़िया वाली। कौन सा तेल डालोगे इसमें, रिफाइंड या ऑलिव ऑयल? ऑलिव ऑयल डालो यार, महंगा वाला। तो रिफाइंड ही होता है, डालो यार जो भी है भयंकर। ऑलिव ऑयल, ऑलिव ऑयल, ऑलिव ऑयल डालो, ज़्यादा नहीं यार, ज़्यादा ऑयली हो जाएगा। इसमें जीरा, जीरा चिमनी जला दी है, मिर्च, मिर्च छोंक दो। प्याज नहीं डालोगे इस पतरे में? स्मैश किए हुए आलू, ये हमारे स्मैश वाले आलू।
अच्छी तरह से चला लें, हल्का सा ब्राउन होने दें। नमक स्वाद अनुसार। आलू को ब्राउन तो होने दो थोड़ा, आलू ब्राउन थोड़ी होगा ना, थोड़ा सा चलाओ, ब्राउन करो। आलू को ब्राउन करना हल्का सा, ज़्यादा नहीं। आलू थोड़ा जल जाता है ना तो अपना टेस्ट देता है, तो उसे ब्राउन कर रहे हैं हल्का सा। जैसे समोसे में लगता है ना आलू, बस उसी टाइप का बनाना है आपने। आलू के बिना कच्चा आलू। तो हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला। गरम मसाला से अच्छा फ्लेवर आ जाता है। और इसमें अब डालेंगे हम चाट मसाला। लग जाएगा। अब इसमें हम डालेंगे चाट मसाला। ये हमने यूज़ किया कैच का चाट मसाला, आप कोई सा भी चाट मसाला यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ी सी हम यूज़ करेंगे हल्दी। हल्दी हमारे जख्मों को भरती है। ज़्यादा नहीं, हल्की सी करनी है, ज़्यादा दे दिए हमने। इसमें बिल्कुल हल्का सा पानी डाल सकते हैं। अगर आपके पास हाई परफॉर्मेंस ऑलिव ऑयल है तो वो भी ऐड कर सकते हैं आप। इसको अच्छे तरह से मिक्स कर लीजिए। फिर इसके बाद हम रेड चिल्ली सॉस और ग्रीन चिल्ली सॉस डालेंगे। रेड चिली सॉस नहीं डालेंगे हम। रेड चिली सॉस वो डालेंगे जो मीठा ना हो, वो वाला डालेंगे चिकन। हाँ, तो ये तो ये हमारा रेड चिली सॉस है, बिल्कुल भी मीठा नहीं है ये। मीठा सॉस ना डालें, इसमें बर्बाद हो सकता है ये। और अब डालेंगे हम इसमें ग्रीन चिली सॉस। बस बस, बहुत है बहुत है। हल्का सा चुटकी भर अजीनोमोटो। अजीनोमोटो ज़्यादा यूज़ ना करें, ये हड्डियाँ गला देता है। हड्डियाँ गला देता है। चिप्स भी मत खाइए कीजिए, उसमें भी फ्लेवरिंग एजेंट होता है। कभी कभार खाइए फ्लेवर वाली चीज़ें। और इसको बढ़िया से मैश करके मिक्स कर लीजिए। बढ़िया सा मैश कर दीजिए इसे।
अब हम इसमें मिक्स करेंगे चीज़। आप इसमें चीज़ स्प्रेड यूज़ करिएगा। चीज़ स्प्रेड आसानी से इसमें मिक्स हो जाता है और बहुत बढ़िया टेस्ट देता है। ये है हमारा चीज़ स्प्रेड। अब आलू को मिक्स कर लेंगे चीज़ के साथ। अगर आप डाइट में हो तो चीज़ मत डाल लें। तो आप कुछ मत डालिए, आप आलू भी मत खाइए, पानी पीजिए बस। सो वी आर एडिंग धनिया, कोरिएंडर लीफ, चॉप्ड कोरिएंडर लीफ। हम अपने मसाले में थोड़ी धनिया डाल दें कटी हुई, तो इससे टेस्ट और निखर जाएगा। अच्छी तरह से धनिया मिला लें तो हमारा फाइनली प्रॉपर तैयार हो चुका है फिलिंग के लिए। हम इसको अपनी प्लेट में निकाल सकते हैं। देख सकते हैं आप, आहा स्मेल इतनी टेस्टी आ रही है, अभी इसमें मुँह में पानी आने लगे। तो हम ये मसाला अपना प्रिपेयर करा हुआ शिमला मिर्च में भर देंगे। हमने तो इसमें ही है, हाँ, हमने तो ही डाला ही नहीं। तो हम इसे अच्छे से भर देंगे। ऐसे सारे शिमला मिर्चों को हम भर देंगे। शिमला मिर्च में मसाले भरने में कंजूसी ना करें, दबा दबा के भरें। दबा के भरें, नहीं तो मज़ा नहीं आएगा। बाद में मत बोलना अच्छा नहीं बना एंकर कि हमने गलत चीज़ें बताई हैं। तो इसी तरह हम सारे शिमला मिर्चों को भर लेंगे। शिमला मिर्च हमने भर दिए। अब इसमें तेल डालेंगे। शिमला मिर्च हमने भर दिए हैं मैं इनका। अब इसे हम इन शिमला मिर्च को करेंगे फ्राई तेज आंच पे। इसके लिए हमें चाहिए ऑलिव ऑयल या रिफाइंड। तेल गरम होने दें अच्छे से। तेल को गरम होने दें।
करते अपने खोलते हुए तेल में फेंक देंगे। तो आ जाएंगे। 3-3 करके डालेंगे ना, जल्दबाजी किस बात की है। 2 बड़े 1 छोटा, 2 करके करते हैं, एक काम करते हैं। ये शिमला मिर्च हमने थोड़े बड़े ले लिए हैं, बुट तेज आंच में इसे अच्छे से फ्राई कर लें।